अटलांटिक पफिन की सुंदरता को देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। प्रकृति की सबसे सुंदर चीजों में से एक है अटलांटिक पफिन। इन्हें समुद्री तोता भी कहा जाता है क्योंकि इनके पास रंग बिरंगी चोंच और पूरे शरीर पर पेंगुइन की जैसी रंगाई होती है। ये पानी के ऊपर और नीचे अपने पंखों की सहायता से तैर सकती है। इनकी गोता लगाने की अच्छी क्षमता होती है जिसमें ये कभी कभी 60 मीटर तक की गहराई छू लेती हैं। ये अपने पंखों को 1 मिनट में 400 से भी ज्यादा बार फड़फड़ाकर 55 मील प्रति घंटे की रफ्तार तक पकड़ सकती हैं। एक आश्चर्य की बात तो ये है कि अपनी चोंच में 10 से 30 मछलियों को दबा सकती हैं, जो इन्हें काफी रोचक बनाता है। इनकी रंगाई और चोंच इन्हें दुनिया के सबसे सुंदर पक्षियों में से एक बनाती है। कैसोवरी संसार के सबसे खतरनाक पक्षियों में से एक है। अति सुंदर दिखने वाले इस पक्षी के करीब जाने से पहले हमें 2 बार सोचना होगा। 80 किलो वजन और 5 फीट से भी अधिक ऊंचाई के साथ यह दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है। शत्रुमुर्गों की तरह ये भी अपने शक्तिशाली पैरों से हमला करने में माहिर होते हैं। इनके 4 इंच बड़े पंजे एक चाकू जैसे धारदार होते हैं जिससे यह किसी भी जीव को आसानी से चीर सकते हैं। ये अपने शिकार पर कूद कूद कर हमला करते हैं और अपने इन्हीं चाकू जैसे पंजों से ये हमें इस दुनिया से गायब कर सकते हैं। आकार में बहुत बड़े होने के कारण ये उड़ तो नहीं सकते, लेकिन इनके दौड़ने की रफ्तार 48 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच जाती है। तो हमारे लिए इन्हें छेड़ने से पहले 2 बार सोचने के लिए इतना ही काफी है। आपको जानकर विश्वास नहीं होगा कि दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी ये बहुत ही खूबसूरत और छोटी सी चिड़िया है। पहली नज़र में देखने पर आपको कभी नहीं लगेगा कि यह पृथ्वी की सबसे खतरनाक पक्षी है, लेकिन इसके सबसे खतरनाक होने के पीछे का रहस्य ये है कि ये हमारे ग्रह की एकमात्र जहरीली पक्षी है। यह भी सही है कि ये देखने में बहुत सुंदर होती है और इनकी आवाज़ भी मधुर, लेकिन अक्लमंद लोग इस जहरीले पक्षी से हमेशा दूर रहना ही पसंद करेंगे। इनके पंखों में न्यूरोटॉक्सिस अल्कोलाइड की उच्चतम मात्रा होती है, जिसके संपर्क में आने वालों को लकवा या उसकी मृत्यु भी हो सकती है। ये पक्षी जन्म से जहरीले नहीं होते, बल्कि इसके पीछे एक विषैला कीड़ा क्रेसेसाइन है जिसे ये पक्षी बहुत अधिक मात्रा में खाते हैं।